हेलो फ्रेंड्स, आज अब हमारे पास आई है इसमें प्रॉब्लम साउंड फ्रेंड्स। इसके हम दोनों टॉपिक को सेट करना है और क्लियर करना है। सेट करने के लिए इसके जो दोनों टेपिट बोल्ट आते हैं जो कि 17 नंबर पाना से खुलता है, इसका स्पेशल टूल भी आता है जिससे आप खोल सकते हैं इस तरीके से, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इसको खोल के फ्रेंड्स इस बाइक को लाना है हमको टाइमिंग में, जो कि किक को जब हल्का हल्का दबाइएगा तो दोनों वाल फ्री हो जाएंगे। फ्री होने के बाद आप समझ जाइए कि एक टाइमिंग में आ चुका है। उसके बाद चेक करेंगे कि दोनों टेपिट में कितना चाल है। इसका जो साइड प्ले है वो हल्का हल्का होना चाहिए फ्रेंड्स, लेकिन जो ऊपर नीचे का प्ले है वो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इसको सेट करने के लिए आपको लगेगा एक 9 नंबर का रिंग पाना, जिससे आप इसका जो टेपिट का बोल्ट होता है उसको हल्का सा लूज करके, जो टेपिट एडजस्टर होता है जो इसका स्पेशल टूल आता है उससे आप तब तक एडजस्ट कीजिए जब तक कि इसका जो ऊपर नीचे का प्ले है वो पूरी तरीके से ख़त्म ना हो जाए। इसको अच्छी तरीके से आप सेट करके ऊपर नीचे दोनों को अच्छे से सेट कर लीजिए। उसके बाद आप इसका टेपिट दोनों बोल्ट लगा के आप इसका साउंड जो है पूरी तरीके से क्लियर कर सकते हैं। जैसा कि आप सुन सकते हैं कि इसका जो साउंड है पूरी तरीके से क्लियर हो चुका है। का जो ओरिजिनल साउंड है वो आप सुन सकते हैं पूरी तरीके से क्लियर। तो इसी तरह का और वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल RK ऑटो को और भी इसी तरह का वीडियो आप देख सकते हैं। थैंक यू।